ये जो बना है ना कार्डियक स्कल्टेशन एरिया है, ठीक है, क्या है, कार्डियक स्कल्टेशन एरिया, यानी कि किस किस जगह पे हम स्टेथोस्कोप लगाएंगे तो हार्ट का जो साउंड है वो प्रॉपर हमको सुनाई देगा, है ना। इसीलिए स्कल्टेशन मतलब जब हम स्टेथोस्कोप लगाएंगे, है ना, चेक करेंगे जिससे साउंड सुनाई देगा, उसी को हम लोग बोलते हैं स्कल्टेशन, है ना। मतलब हार्ट का जो भी वाल्व है उसमें अगर किसी तरह का प्रॉब्लम आएगा तो हम किस स्पेस पे लगाएंगे, किस एरिया में लगाएंगे, जिससे हमें हार्ट का साउंड सुनने को अच्छे तरीके से मिल जाए, ठीक है। तो यहाँ ये जो है ये राइट साइड है और ये लेफ्ट साइड है ना। तो राइट साइड ये जो सेकंड इंटरकॉस्टल स्पेस होगा, ये कौन सा हुआ, फर्स्ट इंटरकॉस्टल, और यहाँ पे ये सेकंड इंटरकॉस्टल, ठीक है। दोनों बोन के बीच में देखना गैप बनता है, हर रिब केज के बीच में एक गैप बनता है, जैसे यहाँ पे देखो ये डायग्राम में ये जो रिब है उसके बीच में एक गैप बन रहा है, तो ये फर्स्ट इंटरकॉस्टल स्पेस हुआ, ये सेकंड इंटरकॉस्टल स्पेस हुआ, यानी फर्स्ट रिब हमारा ये हुआ और सेकंड रिब हमारा ये वाला हुआ। तो ये जो स्पेस बन रहा है सेकंड इंटरकॉस्टल के बीच में, इसको हम क्या बोलेंगे, राइट साइड है तो ऑरोटिक बोलेंगे और लेफ्ट साइड है तो पल्मोनरी बोलेंगे। सेम चीज अगर ये राइट साइड है तो ये ऑरोटिक होगा, कौन से स्पेस में, तो सेकंड इंटरकॉस्टल स्पेस में। यहाँ हम चेक करेंगे तो ये स्पेस जो बन रहा है इसको हम लोग क्या बोलते हैं, सेकंड इंटरकॉस्टल स्पेस बोलते हैं, जो कि स्टर्नम से नियर रहता है ना। यहाँ पे क्या है हमारा सेंटर ऑफ चेस्ट जो है वो स्टर्नम है, कौन सा बोन है, स्टर्नम है, और स्टर्नम बोन के नियर में यहाँ पे राइट साइड सेकेंड इंटरकोस्टल स्पेस के पास हमें जो सुनाई देगा वो है ऑरोटिक वाल्व का, ठीक है। अगर रिगर्जिटेशन वगैरह होता है, किसी प्रॉब्लम पेशेंट को आएगा तो उस कंडीशन में हम यहाँ पे स्कल्टेट करके ऑरोटिक वाल्व को चेक कर सकते हैं कि किसी भी तरह का एबनॉर्मलिटी है कि नहीं, ठीक है। अब आ जाते हैं सेकेंड इंटरकोस्टल स्पेस, लेफ्ट साइड पल्मोनरी रीजन यहाँ है, ठीक है, पल्मोनरी वाल्व का रीजन, ठीक है। ये भी लेफ्ट साइड सेकेंड इंटरकोस्टल स्पेस में ही करना है, ऑरोटिक राइट साइड होगा और पल्मोनरी लेफ्ट साइड होगा। तो लेफ्ट इंटरकोस्टल स्पेस जो होगा सेकेंड इंटरकोस्टल, वहां पे हम लोग स्कल्टेट करके बता सकते हैं कि यहाँ पे पल्मोनरी वाल्व में किसी तरह का प्रॉब्लम अगर आ रहा है तो सुनाई देगा, ठीक है। अब यहाँ पे है कि ERS पॉइंट्स, है ना, ऑब्स पॉइंट भी बोलते हैं इसको, जहाँ पे हमारा हार्ट का साउंड सुनाई देता है S1 और S2। ऐसे तो हार्ट साउंड 4 है, लेकिन S1 और S2 यहाँ पे क्लियर सुनाई देता है, ठीक है। तो यहाँ पे स्कल्टेट करके हम पता कर सकते हैं ये कौन सा हुआ, थर्ड इंटरकोस्टल स्पेस हुआ, ठीक है। ये वाला जो है ऑब्स पॉइंट जो है वो थर्ड इंटरकोस्टल स्पेस में आएगा। और सेम सिमिलर यहाँ पे अगर आएंगे तो ये कौन सा हुआ, फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस। यहाँ पे कौन सा वाल्व है, ट्राइकस्पिक, है ना। इसका जो एरिया है वो ट्राइकस्पिक वाल्व को सुनने के लिए बेस्ट एरिया माना गया, फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस को, ठीक है। यहाँ पे हम स्कल्टेट करके पता कर सकते हैं कि ट्राइकस्पिक वाल्व में अगर किसी तरह का प्रॉब्लम होगा तो हम यहाँ पे साउंड से बता सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे आते हैं, ये जो लाइन देख रहे हो क्लेविकल बोन के मिड क्लेविकुलर लाइन बोलते हैं। क्लेविकल बोन ये है, ये देख रहे हो प्रोमिनेंट है, ये देखो, ये क्लेविकल के मिड में यानी कि बीच से जो एक लाइन आएगा उसको मिड क्लेविकुलर लाइन बोलते हैं, शॉर्ट में MCL भी बोलते हैं, ठीक है। ये लाइन के बीच में फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस के पास, या सिक्स भी बोल सकते हैं, फिफ्थ और सिक्स के बीच में जो हम लगाएंगे वहां पे मिट्रल वाल्व का साउंड सुनाई देगा, ठीक है। तो मिड एक्सिलरी लाइन के बीचों बीच अगर कौन से स्पेस में, फिफ्थ और सिक्स के बीच में जो इंटरकोस्टल स्पेस बन रहा है वहां पे अगर हम चेक करते हैं तो ये मिट्रल वाल्व का साउंड सुनाई देगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखते हैं स्कल्टेशन, स्टेथो लगाएंगे, स्टेथो लगाने के बाद स्टेथो यहाँ देखो ये कौन सा एरिया है, राइट साइड का सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस है। तो अगर हम स्टेथो को इस तरीके से लगाए और सुने तो यहाँ पे क्या सुनाई देगा, अरोटिक वाल्व में अगर किसी तरह के प्रॉब्लम आएगा तो वहां पे हमको सुनाई देगा। और यहाँ पे कौन सा है, पल्मोनरी वाल्व है ना, कहाँ पे है, लेफ्ट साइड के सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस पे। तो अगर हम यहाँ लगाते हैं तो पल्मोनरी वाल्व में अगर कोई तरह का दिक्कत होगा तो हमको सुनाई देगा। यहाँ पे अगर हम लगाते हैं तो ऑब्स पॉइंट है, यहाँ पे हमारे हार्ट साउंड का S1 S2 सुनाई देता है अगर हम यहाँ लगाते हैं तो। और अगर लेफ्ट साइड ही ये कौन सा है, फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस है, जहां ट्राइकस्पिक वाल्व को हम सुन सकते हैं, उसके साउंड में अगर किसी तरह का एबनॉर्मलिटी है तो हम पता कर सकते हैं, ठीक है। और यहाँ क्या है, मिड क्लेविकुलर लाइन है, मिट्रल वाल्व है ना। तो यहाँ पे फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस के पास अगर हम स्टेथो को अगर यहाँ पे रखें तो यहाँ पे साउंड सुनाई देगा, ठीक है। तो ये हमारा कार्डियक स्कल्टेशन एरिया है, ठीक है, जहां से हम लोग सेकेंड इंटरकोस्टल राइट साइड, सेकेंड इंटरकोस्टल लेफ्ट साइड, थर्ड इंटरकोस्टल स्पेस ऑल्स पॉइंट, है ना, फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस ट्राइकस्पिक पॉइंट, है ना, और फिफ्थ और सिक्स्थ के मिड में इंटरकोस्टल स्पेस जो बनता है तो मिट्रल वाल्व, है ना।
तो जिससे हम कार्डियक स्कल्टेशन एरिया पता कर सकते हैं। समझ में आ गया?